दोस्तों एक दिन डॉग और भेड़े रेडियो सुन रहे होते हैं और भेड़े मस्ती कर रही होती है और सभी भेड़े मिलकर डांस कर रही होती हैं। लेकिन तभी उनके गार्डन में चारों तरफ मिट्टी के गड्ढे बनने लगते हैं और उसके अंदर से एक जमीन के अंदर रहने वाला जानवर बाहर आता है, जिसको भेड़े पकड़ने की कोशिश करती है लेकिन पकड़ नहीं पाती। और तभी उस जानवर की मम्मी वहाँ आ जाती है और उसे पकड़कर वहाँ से ले जाती है, जिसके बाद भेड़ों को चैन मिलता है और फिर दोबारा से डॉग और भेड़े मिलकर डांस करने लगती है और मस्ती करने लगती है।